हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। मैं आज जैसा कि आपने देखा है कि थंबनेल में आपका स्क्रीन रिकॉर्डर में साउंड का प्रॉब्लम मैं सॉल्व करने वाला हूं। तो आपका कोई भी फ़ोन हो, एंड्रॉयड फ़ोन, ख़ास करके अगर एमआई का फ़ोन है तो आप एक सेटिंग कर लें तो आप इसमें स्क्रीन रिकॉर्डर में आपका साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। आप स्क्रीन रिकॉर्डर आप में हो, आप स्क्रीन रिकॉर्डर का ऐप में जाएं। स्क्रीन रिकॉर्डर अपने मोबाइल में खोलें। स्क्रीन रिकॉर्डर खोलने के बाद आप इसका सेटिंग में जाएं। सेटिंग में जाने के बाद आपका 3-4 ऑप्शंस आते हैं। आप एक रेजोल्यूशन का है, वीडियो क्वालिटी का है, ओरिएंटेशन का है, और यहाँ पर आप फ्रेंड्स देख रहे हैं साउंड सोर्स का ऑप्शन आ रहा है। आप साउंड सोर्स के ऑप्शन में जाएं। जैसे कि आप देख रहे हैं फ्रेंड, यहाँ पर साउंड सोर्स में क्लिक करने के बाद आपको 3 ऑप्शंस मिलेंगे, म्यूट, माइक एंड एक और है साउंड का। तो आप माइक का ऑप्शन चूज़ करें और माइक के ऑप्शन में जाएं तो आपका साउंड आना स्टार्ट हो जाएगा। आपका साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा फ्रेंड। आप जैसे देख सकते हैं कि यहाँ से आप इस सेटिंग के बाद आपको वीडियो क्वालिटी में अगर कम करना हो तो आप वीडियो क्वालिटी भी कम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने आपका प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपके लिए फ़ायदेमंद ये वीडियो रहा है तो। थैंक यू।